हेलो दोस्तों, कैसे फ्लू गई आशा करता हूँ फ्लू बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास वीवो का T2X डिवाइस है? जी गैस अगर आपके पास भी वीवो का T2X डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में ईयरफोन वर्क नहीं कर रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड आ रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लेकर यहाँ पर पहली बार आए उस सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन टू लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस यहाँ पर सवाल आपका रियल कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा डिवाइस में ईयरफोन है, कनेक्ट डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम आ रहा है। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे डिवाइस में वन साइड ईयरफोन में साउंड आ रहा है, वन साइड में नहीं आ रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारा ईयरफोन में जो जैक प्रॉब्लम आ रही है, कनेक्ट डिस्कनेक्ट हो रहा है। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा ईयरफोन वर्क ही नहीं कर रहा है। किसी भाई का सवाल है कॉलिंग के टाइम में साउंड हमारा नहीं जाता है। कोई भी सवाल हो ईयरफोन के रिगार्डिंग, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है। आपका ईयरफोन प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए कैसे यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर देखो, आपका ईयरफोन कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है तो आपको अपना फ्रेंड वगैरह का ईयरफोन लेके चेक करना है। अगर वो सही से वर्क कर रहा है तो समझ लेना आपका ईयरफोन सपोर्ट नहीं कर रहा है आपके डिवाइस में। दूसरी बात, अगर वो भी कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है तो आपका जो हेडफोन जैक है वो खराब है, सर्विस सेंटर आप जाके चेक करा सकते हो। ठीक है, अगर कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है आपका ईयरफोन तो देन आपको आना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, जैसे किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे डिवाइस में ईयरफोन होंगे साउंड एक कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, कभी कभी वीवो के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आया था, जिसके समय काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके डिवाइस में ईयरफोन के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को री करेंगे, उसमें आपके बगें फिक्स हो जाएंगी। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन यहाँ पर आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शॉर्टकट एंड एसेबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप शॉर्टकट एंड एसेबिलिटी पे आओगे, यहाँ पर आपको नीचे आना है, एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको नीचे आना है, हेयरिंग एसेबिलिटी के नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। करने के बाद सबसे पहली बात, आपको मोनो ऑडियो देखना है ऑफ है कि ऑन है। अगर ऑफ है तो आपको ऑन कर देना है, अगर ऑन है तो आपको ऑफ करके दोबारा से ऑन कर देना, एक बार अपडेट कर देना। ठीक है, दूसरी बात, आपका ऑडियो बैलेंस है, आपको चेक करना है ये लेफ्ट की साइड दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है। अगर लेफ्ट या राइट दिखा रहा है, यहाँ से क्या कर सकते हो, एक चीज़ ध्यान रखना, जो ये ऑडियो बैलेंस में लेफ्ट या राइट बता रहा हूँ, अगर आपके डिवाइस में ईयरफोन नहीं लगा होगा तो ये स्पीकर पे वर्क करता है, इस चीज़ का ध्यान रखा। एक स्पीकर आपका बंद हो जाएगा। अगर लेफ्ट है या राइट है तो आपको चेक कर लेना है, लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में लगा देना डिफॉल्ट पे, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा, चाहे स्पीकर हो चाहे ईयरफोन का स्पीकर हो। ठीक है, ये सेटिंग उसी पे वर्क करेगी जिस चीज़ पे आप काम करोगे। अगर ईयरफोन लगा होगा तो ईयरफोन पर वर्क करेगी, लेफ्ट या राइट करके देख लेना, प्रॉपर तरीके से दोनों ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। अगर ईयरफोन नहीं लगी होगी तो ये सेटिंग स्पीकर पर वर्क करेगी, इस चीज़ का ध्यान रखना, आपके मोबाइल के जो स्पीकर होते हैं उन पर। तो ये बीचों बीच में कर देना। अगर बीचों बीच में दिखा रहा है आपको ये ईयरफोन लगाने के बाद या ईयरफोन हटाने के बाद, तो आपको करना क्या है, लेफ्ट या राइट करके दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना, इसे भी आपको हिला देना, अपडेट कर देना है, फिर आपको बीचों बीच में लगा देना। प्रॉपर तरीके से आपका ईयरफोन है वर्क करने लगेगा, साउंड है दोनों साइड ईयरफोन में आने लगेगा। उम्मीद एक और चीज़, अगर आपको लगता है भाई कॉलिंग के टाइम ईयरफोन में प्रॉब्लम आ रही है, साउंड वगैरह आ नहीं रहा है या जा नहीं रहा है, एक चीज़ ध्यान रखें, आपका ये जो स्मार्टफोन है एक बजट स्मार्टफोन है, आप यहाँ पर लोकल मार्केट में जाके ईयरफोन वहीं से परचेस करके लाओ और कनेक्ट करके लेके आओ। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें, लोकल ईयरफोन परचेस करना और मोबाइल को साथ में ले जाना। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लेकर चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।